हाय, आई एम सैयद राशिद फ्रॉम अहले बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज कोटला अलीजा हैदराबाद। टुडे वी आर गोइंग टू लर्निंग वन ऑफ द नेक्स्ट टॉपिक रिलेटेड टू अवर चैप्टर द ह्यूमन आईज एंड कलरफुल वर्ल्ड। सो नाउ द नेक्स्ट टॉपिक वी आर लर्निंग एज डिस्पर्शन ऑफ लाइट। हियर डिस्पर्शन ऑफ लाइट, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिस्पर्शन ऑफ लाइट आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन। आफ्टर दैट वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक्स। ओके, यू माइट हैव सीन रेनबो फ्रॉम You might have seen a rainbow form in the sky just after rain shower. It has fantastic hue with spectacular color appearing as a semicircular band of colors. In previous topics, you have studied the behavior of light when it is refracted through plane surface and curved surface such as lens. You also study the nature, position and relative size of the image formed by the lens. What happened to the light ray when it's passed through a transparent media bonded by plane surface which are inclined to each other? What is prism? That is red. I want to explain you something. Student, you might have seen the rainbow in the sky, and usually this sky is formed when we are observing few drops of showers, and this rainbow is very like beautiful, and it will like semicircular. It will like this, and it has different colors like this color and like that. Usually we have in rainbow seven colors, and the seven colors as web gear. Okay, this is the seven colors we are usually observing in the rainbow, and I can write the names of the colors also here. V is nothing but violet, whereas I is indigo. And coming to the B consists of blue, G you know that green, and for Y we have yellow, and for O we have orange, and R is nothing but red. Now one question arises here, how the one color light, that is sun color, sunlight usually appears as white as we know. So how this white light is split into various colors, a question arises. And we have also learned the refraction of light through lenses or transparent media. So what happened when light is passes through one like through lens? And after that one more thing it here say, what is prism? What is prism? So for answering this question and to do a topic name as refraction through prism. Okay, prism is nothing, what is prism and how the refraction take place in the prism, and what are the angles it is getting when it is incidencing and refracting or reflecting. One more thing student, I'd like to explain you here. We will get one more rays, and ray name is emergent. So emergent means, dekhiye abhi hum isme aur ek cheez hum sikhne wale hai. Aapko to incident ray, reflected ray ya refracted ray hi malum tha. Emerging rays kya hai uske bare mein bhi hum thoda sa जान लेंगे। अभी तो आपको डिस्पर्शन ऑफ लाइट मीन्स समझने आ गया कि यूजुअली अगर मैं सिंपल डेफिनेशन बोलूँ को द स्प्लिटिंग ऑफ वाइट लाइट इनटू सेवन लाइक वेब ग्योर इज नोन एज डिस्पर्शन ऑफ लाइट भी बोल सकते हैं आप। ठीक है, डिस्पर्शन का इस तरीके से मीनिंग होता। नाउ थोड़ा सा प्रिज्म के बारे में हम पढ़ते हुए हमारे चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। ओके, लुक एट हियर स्टूडेंट, प्रिज्म इज रफली लाइक दिस। ओके, a prism is nothing but a prism is transparent media separated from the surrounding media by at least two planes surfaces which are inclined at a certain angle in such a way light incident on one of the plane surface emerge from the other plane surface. To understand the behavior of light when it is incident on the plane of a prism and passes into the prism, we need to define certain terms associated with prism. Hope you can listen the reading in English itself. Now coming to the explanation part in Hindi. देखिए, prism एक ऐसा यानी कि transparent media है, ठीक है, जिसके पास bonded है, यानी किससे bonded है, two plane surface से। यहाँ पे भी एक plane surface रहेगा, यहाँ पे भी एक plane surface रहेगा उसमें, और इस और वो जो surface रहते हैं वो inclined रहते हैं। Inclined is nothing but like this, okay? इस तरीके से रहते हैं। तो अब हमको जो है प्रिज्म के अंदर लाइट किस तरीके से पास होती, किस तरीके से निकलती, उसके लिए वो मालूम करने के लिए, वो जानने के लिए हमको सर्टेन टर्म्स पढ़ना है। उसके कुछ टर्म्स हम पढ़ेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया
डिस्पर्शन एंड प्रिज्म किससे कहते हैं। प्रिज्म का अगर डेफिनेशन पूछे तो आप सिंपल बोल सकते हैं, आप प्रिज्म इज अ ट्रांसपेरेंट मीडिया सेपरेटेड फ्रॉम द सराउंडेड मीडिया बाई एटलीस्ट टू प्लेन सर्फेसेस विच आर इंक्लाइंड एट अ सर्टेन एंगल। ओके, इतना विच आर इंक्लाइंड एट अ सर्टेन एंगल तक आप लिख सकते हैं इसका डेफिनेशन, और अगर आगे भी आप लिखना चाहे तो बहुत सारा लिख सकते हैं। ठीक है, प्रिज्म के बारे में मैं क्या करता हूँ कि एक छोटी सी थ्योरी पार्ट आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले कराता हूँ। नाउ द टाइम टू लुक एट अ थ्योरी पार्ट ऑफ प्रिज्म ऑन योर स्क्रीन। सो होप यू हैव सॉ द थ्योरी पार्ट रिलेटेड टू द प्रिज्म। प्रिज्म के बारे में थोड़ा सा आप थ्योरी पार्ट देख लिए होंगे। नाउ कंसिडर अ ट्राइंगुलर ग्लास प्रिज्म, इट कंटेंस टू ट्राइंगुलर बेस एंड थ्री रेक्टेंगुलर प्लेन्स लैटरल सर्फेस, दिस लैटरल सर्फेस आर इंक्लाइंड टू ईच अदर। अब हम एक प्रिज्म की बात कर लेंगे, ठीक है, और प्रिज्म में यूजुअली क्या है, यहाँ पे टू ट्राइंगुलर बेस है और थ्री रेक्टेंगुलर लैटरल सर्फेसेस है, ठीक है, दो ट्राइंगुलर बेस रहेंगे उसके और थ्री उसके रेक्टेंगुलर बेसेस रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे लेट अस कंसिडर दैट ट्राइंगल, अब यहाँ पे हम थोड़ा कंसिडर कर लेंगे पी क्यू आर क्या है, एक ट्राइंगल है रिप्रेजेंटेड आउटलाइन ऑफ द प्रिज्म वेयर इट रेसिस्ट ऑन द ट्राइंगुलर बेस, यानी कि जहाँ पे उसका ट्राइंगुलर बेस है उसको वो रिप्रेजेंट कर रहा है। लेट अस अज्यूम दैट अ लाइट रे इंसिडेंट ऑन द प्लेन सरफेस पी क्यू ऑफ अ प्रिज्म एट एम एज शोन इन द फिगर। अभी आप देख सकते हैं आप पी क्यू जो सरफेस है, पी क्यू सरफेस के ऊपर प्रिज्म के क्या हो रहा, इंसिडेंट लाइट क्या हो रही, इंसिडेंट हो रही, कहाँ पे इंसिडेंट हो रही, एट एम, ठीक है, कहाँ पे एम की तरफ वो इंसिडेंट हो रही, यहाँ तक आपको समझना है। नेक्स्ट ड्रॉ द परपेंडिकुलर टू द सरफेस एट एम, इट्स बिकम अ नॉर्मल टू द सरफेस, द एंगल बिटवीन द इंसिडेंट रे एंड नॉर्मल इज कॉल्ड द एंगल ऑफ इंसिडेंट। अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा कि आपको जहाँ पे एम है, ठीक है, एम पे एक परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ कर लेना है, जो आप परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिए वो नॉर्मल हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा लिख लेता हूँ, ये हमारा क्या हो गया, इंसिडेंट लाइट हो गया, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं आई एम राइटिंग, और ये हमारा जो ये पार्ट हो गया वो क्या हो गया, नॉर्मल, एन ओ आर एम ए एल, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा है, यहाँ पे आई वन देख सकते हैं आप, तो इस एंगल को क्या बोलेंगे हम, एंगल ऑफ इंसिडेंट। If it will ask you in 2 marks in your examination, what is angle of incident in prism? Prism में angle of incidence क्या होता, या usually angle of incidence तो हमको पता ही है, जहाँ पे light incident होती है उसको हम angle of incidence कहते हैं। तो आप simple लिख सकते, angle between the incident rays and normal is called angle of incident बोल के आप लिख सकते हैं, ठीक है। Next, the ray is refract at M, it moves through prism and meet the other plane at n, finally comes out of the prism. The ray which comes out of the surface PR at n is called emerging rays. यहाँ पे देख सकते हैं आप, जैसा ही ये m पे incident हुई, ठीक है, ये क्या हो गई, इसके अंदर से travel हो गई, okay? Move through prism, prism से travel होके n के ऊपर क्या हो गई, वो निकल के आ गई, और वो surface क्या था, PR surface पे उन्हें emerge हो गई। मैं यही बात आपको यहाँ पे बताना चाह रहा था student, कि हमारे पास एक और भी रहती है, इसको इमर्जेंस बोलते हैं या इमर्जेंट रे बोलते हैं, ठीक है, इमर्जेंट रे बोलते हैं। और यहाँ पे आपको थोड़े चीज़ें और समझने होंगे कि रिफ्रैक्टिव रेस और इमर्जेंट रे में डिफरेंस क्या रहता, क्योंकि यूजुअली होता क्या है, जो हमारी एक कोई प्लेन सरफेस है या स्पेरिकल सरफेस है या कौन सी भी ट्रांसपेरेंट सरफेस रही है, ठीक है, जैसा ही यहाँ पे उसका इंसिडेंट रे होता है वो यहाँ पे रिफ्रैक्ट हो जाती, ठीक है, रिफ्रैक्ट तो ये है, सेम केस यहाँ पे भी अगर कोई हो रहा तो यहाँ से रिफ्रैक्ट होती है, लेकिन ये रिफ्रैक्टेड रे के साथ और एक एक रेज भी हम कंसीडर करते हैं, उसको इमर्जेंट रेस बोलते हैं। और डिफरेंस तो आप समझ सकते हैं, जो इमर्जेंट रेस रहता जो बिल्कुल ही आर पार हो गई उस तरीके से, यानी कि हम ये कह सकते कि वो उसमें कुछ रिफ्रैक्शन टेक प्लेस नहीं हुआ। रिफ्रैक्शन के लिए हमारे पास दो कंडीशंस रहते, ठीक है, एक क्या रहता हमारे पास कि उसकी जो है बेंड होना है वो, और स्पीड चेंज होना है, तो यहाँ पे ना स्पीड चेंज होगी ना बेंड होगी, जैसी थी वैसी निकल जाएगी। ये इसके लिए हम एक रूल पढ़े थे, हम रूल फॉर कॉन्वेक्स लेंस एंड कॉन्केव लेंस, इन कॉन्केव लेंस एंड कॉन्वेक्स लेंस के रूल में हम एक चीज़ देखे थे कि जो ऑप्टिकल सेंटर से जो रेस पास होती रिफ्रैक्ट नहीं होती बिल्कुल ही, तो उस टाइप के रेस को हम इमर्जेंट रे कह सकते, ठीक है,
नाउ उसके बाद द एंगल बिटवीन द प्लेन पी क्यू एंड पी आर, पी क्यू और पी आर के बीच का जो एंगल है उसको बोलेंगे एंगल ऑफ प्रिज्म और रिफ्रैक्टिव एंगल ऑफ प्रिज्म। ये दोनों के बीच का जो एंगल होता है, इसके और इसके बीच में जो एंगल होता है, ये दोनों एंगल्स को मिला के हम एंगल ऑफ प्रिज्म बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट द एंगल बिटवीन द इंसिडेंट रे एंड इमर्जिंग रेस इज कॉल्ड एंगल ऑफ डिविएशन। जो I2 है वो आपका एंगल ऑफ डिविएशन कहलाएगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ I2 इज नथिंग बट हियर एंगल ऑफ डिविएशन, ओके। एंड I1 इज नथिंग बट आप बोल सकते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट, ठीक है। वेर एज और एक एंगल पढ़े थे हम एंगल ऑफ प्रिज्म, एंगल ऑफ प्रिज्म हियर इज नथिंग बट पी क्यू एंड पी आर पे ये जो दोनों ही एंगल मिला के दिस एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ डिविएशन टुगेदर कॉल्ड एज एंगल ऑफ लाइक प्रिज्म कह सकते। सो दिस इज अबाउट द प्रिज्म एंड इट्स टर्म्स। नाउ कमिंग टू द वन पार्ट, वी हैव वन फार्मूला फॉर द लाइक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म। द फार्मूला वी कैन ड्राइव एंड दिस डेरिवेशन हैज इट्स ओन वैल्यू। एज ऑफ नाउ आई एम जस्ट शोइंग यू द ओनली द आंसर फाइनल फार्मूला हाउ द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म वी कैन फाइंड, ओके। So student, we have one formula. This formula you need to take copy down. And the name of the formula is nothing but I can write here. You can see refractive index of prism. Okay. And this formula is given by n is equals to okay sine. Sine is nothing but here we have angle sine a plus d by 2 by sine. Okay. Sine again here we have ratio. A by 2, okay. This is the formula for refractive index of prism. On the basis of this formula, we can do one problem, okay. And here need not to confuse. Here terms sine is n is nothing but refractive index. Sine is nothing but ratio, okay. Trigonometric ratio we have sine. A is nothing but angle of deviation, you can say, like angle of prism you can say, and d is angle of deviation, 2 is constant as you know. So you need to copy this formula. On the basis of this formula we will solve one small problem with us. Now I am going to solve one problem, okay, related to this, okay. The problem is nothing but a prism with an angle a is equals to 60 produce an angle of minimum deviation of 30 degree, find the refractive index of the material of the prism. That means उन्हें बोलना ये चाह रहा कि उसका जो prism का angle है वो 60 degree है और angle of उसका जो minimum deviation और angle of deviation क्या है 30 degree है, तो उसका refractive index मालूम करने के लिए बता रहा prism का. Now coming to the solution, look at the board all of you. Given, what is given here? Simple, we can say given here is nothing but a is equals to 60 degree and d is equals to 30 degree. And if you want you can write that given angle of incidence a is equals to 60 and angle of minimum deviation d is equals to 30 degree, like this also you can write, okay. Now from formula, okay, from n is equals to, we have formula like sine a plus d by 2 by sine a by 2, okay. We have n is as it is, we have to find n is here nothing but refractive index, sine also as it is. In place of a what I will going to write like 60, and in place of d what I will going to write 30, okay. By 2 is as it is, again by sine is as it is. In place of a what I am going to write, 60 or 30, come on, I am going to write like 60 because a is given as 60. Now next step, simple I can write here sine 90 by 2 by sine 60 by 2. Next step, here it is become like sine 45 by this become like sine 30. So for solving this problem student, we need one knowledge requirement related to the trigonometry. Like here sine 45 degree is nothing but 1 by root 2 and sine 30 degrees 1 by 2 already we know. So hope you can see this part of the board. Now I am continuing here. Here I am writing first, like since
here we are make sure student here we are doing applied max. This is not actually pure max, this is an applied max. Okay, so sine 45 degree is equals to 1 by root 2 and sine 30 degree is equals to 1 by 2. This step you need to write while you are practicing and while you are writing in examination also. So n is equals to, yeah, what in place of sine 45 degree I am going to write like 1 by root 2, and in place of 30 degree I am going to write like 1 by 2. So it's become n is equals to, now I am doing one fourth fraction, 1 by root 2 into 2. This become like this, am I correct? So n is equals to, it's become 2 by root 2, but n is equals to I can write root 2 root 2 by 2. Why I will write? Since 2 is nothing but root 2 into root 2. Okay, in place of 2 I am writing root 2 into root 2. So this root 2 as it is, root 2 root 2 get cancelled, and our final answer is nothing but n is equals to root 2. So you can say that the refractive index of the prism is root 2. Okay, hope you understood. Once again I am explaining, I am not explaining fast, just I am explaining step by step. जैसा आप देख सकते हैं, आप सोच रहे होंगे सर जल्दी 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 जो बोलना है बोल दे रहे हैं, ऐसा नहीं है स्टूडेंट, यहाँ तक तो आप समझने आ गया होगा. एक सेकंड में स्टार्टिंग से फिर से समझा देता हूँ. देखिए, गिवन ए इक्वल्स टू 60 डिग्री बताया एंड डी इक्वल्स टू 30 डिग्री. हमारे पास फॉर्मूला है एक, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म का, एन इक्वल्स टू साइन ए प्लस डी बाई टू बाई साइन ए बाई टू. इसको मैंने बॉक्स में भी मार्क कर दिया है. एन इक्वल्स टू क्या है हमारे पास, साइन एज इट इज है, इन प्लेस ऑफ ए वॉट आई विल गोइंग टू राइट लाइक 60 डिग्री. दैट्स ओनली आई डिड, एक ही जगह पे मैं क्या लिखूंगा, 60 डिग्री लिखूंगा, वही मैंने लिखा है. वेर एज डी की प्लेस पे मैं लिखूंगा 30 डिग्री, वही मैंने लिखा है. बाई टू एज इट इज रहेगा एज पर दी फॉर्मूला. उसके बाद साइन अपनी प्लेस पे है फॉर्मूले का, ए की प्लेस पे मैंने क्या लिखा है 60, टू की प्लेस पे मैं एज इट इज टू ही लिखूंगा, तो टू ही था वो. तो 60 प्लस 30 कितना होता, 60 प्लस 30 90 लिख लिया है मैंने, बाई टू एज इट इज बाई साइन एज इट इज, लाइक 60 बाई टू इज एज इट इज, नो फर्दर कैलकुलेशन, 60 बाई टू जैसे का वैसे ही है. इज इक्वल्स टू, यहाँ पे देखिए 90 बाई टू कितना होता, 90 बाई टू, टू वन ज़ा टू, फोर ज़ा एट, हियर वी गॉट वन, वन बचा, टू फाइव ज़ा टेन हो गया. सेम 60 बाई टू हमारे पास क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा टू थ्री ज़ा जीरो का जीरो 30. तो मैंने वही वो स्टेप के बाद एग्जैक्टली मैंने वही लिखा था, साइन 45 बाई साइन 30 आया. हियर हम एक अप्लाइड मैक्स कर रहे हैं, वो अप्लाइड मैक्स क्या है, साइन 45 की प्लेस पे 1 बाई रूट टू लिखना है, साइन 30 की प्लेस पे 1 बाई टू लिखना है. सेम स्टेप मैंने वही किया, एन इज इक्वल्स टू इन प्लेस ऑफ 45 व्हाट आई डिड, आई रोट लाइक 1 बाई रूट टू, इन प्लेस ऑफ 30 व्हाट आई डिड, आई रोट 1 बाई टू, बट दिस टू गोइंग टू द फोर्थ फ्रैक्शन इट्स बिकम लाइक 2 बाई 1, सो 1 वी डोंट हैव एनी वैल्यू, दैट्स वाई आई डिडंट रोट, 1 की वैल्यू नहीं रहती इसलिए मैंने नहीं लिखा था. तो 1 टू ज़ा 2, रूट 2 इंटू 1 1, तो 2 बाई रूट 2 हो गया हो, बट 2 की प्लेस में मैं क्या लिख सकता हूँ, रूट 2 इंटू रूट 2 लिख सकता हूँ, तो ये रूट 2 इंटू रूट 2 बाई रूट 2 हो गया, रूट 2 रूट 2 गेट कैंसल, एन इज इक्वल्स टू रूट 2. दिस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम. तो ये हो गया हमारा डिस्पर्शन ऑफ लाइट. ओके, वन मोर थिंग आई लाइक टू से, डिस्पर्शन के ऊपर कुछ एक्टिविटीज रहते हैं, वो एक्टिविटीज़ आप खुद कर सकते हैं, आपके रीडर में से एक मरतबा आप पढ़ लीजिए, समझ नहीं आता. उसके एक्टिविटीज़ क्या है डिस्पर्शन अगर आपको करना है तो, दो तीन एक्सपेरिमेंट्स है. जैसा कि एक आर्टिफिशियल रहेगा, यानी कि रेनबो जो क्रिएट होता है एक नेचुरल रहेगा, एक आर्टिफिशियल रहेगा. नेचुरल की अगर हम बात करेंगे तो वो तो आसमान में बनता है, जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर लिए हैं. आर्टिफिशियल रेनबो वी कैन मेड लाइक डिफरेंट टाइप्स. डिफरेंट टाइप्स से कैसे है, सबसे पहले प्रिज्म है. प्रिज्म से अगर आप एक साइड से लाइट पास कराते हो तो दूसरे साइड से सेवन कलर की लाइट निकलती. सेकेंड थिंग, पानी रहता है आपका, वाटर. वाटर में आप थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए, ऑयल डालने पे आपको सेवन कलर्स डिस्पर्स होते रहते. थर्ड एग्जांपल हमारे पास ये है कि हम एक ट्रे ले लेंगे, ठीक है, और वो ट्रे कैसी रहेगी, मेटल की रहेगी, उसमें पानी भर देंगे. पानी भर के उसके पानी के अंदर आईना मिरर रखिए आप इन सच अ वे के वो जो मिरर है इस तरीके से इंक्लाइंड रहना और पानी यहाँ तक भरे जाना उसका. आई विल जस्ट ड्रॉ अ रफ डायग्राम हियर. देखिए, ये हमारी मेटल ट्रे हमने ले लिया, यहाँ तक हमने पानी भर दिया था, ठीक है. पानी भरने के बाद मिरर आपको इस तरीके से रखना है, ठीक है. ये पानी के अंदर जो मिरर है हमारा, पानी के अंदर के मिरर पे आप लाइट इंसिडेंट कीजिए तो ये फिर सेवन कलर डिस्पर्स होता होते हैं. तो ये एक आर्टिफिशियल रेनबो है, इस टाइप के आर्टिफिशियल हम बहुत बना सकते. बट डिस्पर्शन का मेन मीनिंग क्या है, द स्प्लिटिंग ऑफ वाइट लाइट
इनटू डिफरेंट कलर्स ऑफ लाइट इज नोन एज डिस्पर्शन हम बोल सकते हैं। तो ये डिस्पर्शन को लेके कंप्लीट टॉपिक हमारे पास हो गई। कुछ और भी है तो मैं डिस्पर्शन का थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, हम आगे एक टॉपिक है स्कैटरिंग ऑफ लाइट उसकी तरफ जाएंगे। ओके, होप यू अंडरस्टूड द टुडेज टॉपिक डिस्पर्शन ऑफ लाइट प्रिज्म एंड वी हैव डन वन प्रॉब्लम ऑल्सो विद प्रिज्म। सो इन नेक्स्ट पार्ट वी विल गोइंग टू डिस्कस फ्यू मोर लॉजिक्स ऑफ डिस्पर्शन ऑफ लाइट, देन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक्स। सो टिल देन टेक केयर, हैव अ ग्रेट टाइम। You were watching Ahle Bait High School and Junior College YouTube channel. Thank you.